एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। उसके पास एक पालतू तोता था जो बोलना जानता था। हर सुबह किसान खेत में जाता और तोता पेड़ पर बैठकर गाता, मेहनत करो किसान भैया, अनाज देगा धरती मैया। एक दिन खेत में अचानक तेज बारिश हुई। किसान की फसल डूबने लगी। किसान दुखी होकर बैठ गया। तभी तोता बोला, हार मत मानो मालिक, मिट्टी तुम्हारी मेहनत पहचानती है। किसान फिर उठा, पानी निकालने लगा और धीरे धीरे खेत फिर हरा हो गया। शाम को किसान ने मुस्कुराते हुए कहा, तोते, तू तो मेरा सच्चा साथी है। तोता हंसकर बोला, और तुम मेरे सबसे अच्छे मालिक।